everyone, welcome back to my channel. Nykaa's Pink Friday sale is already on and I am here with my Nykaa sale recommendations. So Nykaa ka hot pink sale start ho gaya 25th of July se. And aisa kaise ho sakta hai ki Nykaa ki sale aaye aur main aapko recommendations na do. You guys love my recommendations. So without any further ado, let's start. I am thinking of making my recommendations in two part. I asked you guys ki which one you want first, skincare or makeup. So aaj ka video hone wala hai skincare aur हेयर केयर रिकमेंडेशंस, बॉडी केयर रिकमेंडेशंस के बारे में और कल का वीडियो होगा मेकअप रिकमेंडेशंस के बारे में. सो स्टे ट्यून, आई एम ऑल्सो गोइंग टू अपलोड अ लॉट ऑफ शॉट्स. आई ऑल्सो हैव रिसीव्ड दिस बिग बॉक्स ऑफ प्रोडक्ट्स फॉर नायका हॉट पिंक फ्राइडे सेल फ्रॉम नायका. सो वन वीडियो विल बी देयर जिसमें हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे एंड देखेंगे इसके अंदर क्या क्या आया है. सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो. This time I am going to show you new products. तो अगर आपको मेरे पिछले recommendations देखने हैं, मैंने वो भी link में डाल दिया है description box में, आप वो भी checkout कर सकते हो. So starting with the first thing is face wash. I'm going to tell you what I am using the most right now. So basically in this video I'm going to tell you what I am using right now at this moment. सबसे ज़्यादा मैं क्या use कर रही हूँ. First of all is the Aqualogica Glowy Plus Smoothie Face Wash. Now I like my face wash to be something which is very mild, जो बिल्कुल dry ना करे. हम ज़्यादा discuss नहीं करेंगे, but this is an amazing face wash, almost empty. And Aqualogica has launched their new Radiance Plus Smoothie Face Wash, watermelon and niacinamide wala, aur isme hai papaya and vitamin C. Already finished it, started using this, loving it already. Bahut acche hain ye dono face wash and I think it works good for all skin types. Aqualogica has some amazing skincare products. तो ये आप उनके वेबसाइट से भी पिक कर सकते हो. बाकी नायका की सेल चल रही है तो मैंने नीचे लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक डाल दिया है, जाके फटाफट चेकआउट कर लो. दिस फेस वॉश इज रियली गुड. इफ यू आस्क मी व्हाट माय टॉप फेवरेट फेस वॉश, बोथ ऑफ देम आर गोइंग टू बी माय फेवरेट फेस वॉश. नेक्स्ट अप कम्स द मामाअर्थ एलोवेरा फेस वॉश. नाउ इन माय आई हैव रिसेंटली डन दिस वीडियो जहां पे मैंने अपने टॉप 10 फेस वॉश दिखाए थे. दिस इज वन ऑफ देम, एब्सोल्युटली लव इट. बट फॉर पीपल हु हैव ड्राई टू नॉर्मल स्किन आई वुड हाईली रिकमेंड दिस. आई वुड नॉट रिकमेंड दिस फॉर ऑयली कॉम्बिनेशन स्किन टाइप. ऑयली कॉम्बिनेशन स्किन टाइप वाले ये ले सकते हैं, ये कोई भी स्किन टाइप वाले ले सकते हैं, राइट. एंड वन ऑफ माई ओल्ड फेवरेट ओजी फेवरेट फेस वॉश इज द मामाअर्थ वाइटामिन सी फेस वॉश. नाउ आई मोस्टली लव जेल काइंड ऑफ फेस वॉशेज. So if you are someone who loves gel face washes, these are the ones you should go for. Let's move on to the next category. I've also created chapters ki face wash, toner, scrub, serums, sab kuch main chapters niche dal diya hai. So if you're looking for a particular category of products, you can click on the chapter and go there. Moving on to the second category is toners, and the best, I have two toners that I mostly use. I have hundreds of them, tons of them. But the two of them which I mostly use, the first one has to be the Pixi Glow Tonic 5% glycolic acid toner. ये हाफ से ज्यादा फिनिश हो चुका है, आई थिंक थोड़ा सा नीचे बचा हुआ है. इफ यू कैन इन्वेस्ट इन दिस वन, ट्रस्ट मी, अगर आप इसको लेते हो तो आपको केमिकल पीलिंग वगैरह करने की जरूरत नहीं है. आप इसको जस्ट अपनी स्किन में फेस वॉश करने के बाद एक कॉटन पैड में नॉर्मल हाथ में दो तीन ड्रॉप्स लेके मसाज करोगे, यू विल सी दैट ग्लो फ्रॉम विद इन कमिंग इन. जो आपका डेड स्किन है वो रिमूव हो जाता है. नाउ दिस इज माई फेवरेट एक्सफोलिएटिंग टोनर. मैं इसको यूज करती हूँ ऑन डेज आई एम नॉट यूजिंग दिस. I am using the minimalist PHA 3% biotic toner. This is for pore tightening and skin rebalancing. Again, one of my favorite picks. This is on the affordable side. This is a little expensive, but absolutely worth the try. Toners mein, I don't want to recommend 10 products. I don't want to make this video very lengthy. That is my recommendations for toners. Let's move on to the next category. The next category is exfoliation. I don't use physical scrubs, but if you want a recommendation, I'll put a link in the description box. Biotic ka bio papaya scrub bahut acha hai. This is the only recommendation I have. That's my favorite. If I'm using a scrub, I'm using that mostly. Next up, I use chemical peels. यहाँ पे मेरे पास options है. एक mild option है for the beginners, and I have two options for someone who is using chemical peels already. So first of all, Dot & Key का hydro peel जो है, that is a 10% AHA and 2% BHA exfoliating serum. This is very very mild. इससे मतलब कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है. If you are looking for how to do chemical peel and chemical peel क्या करता है, you can search Priyanka Ghosh chemical peel video, आपको मिल जाएगा. So this is the first recommendation. If you are someone who's looking for a potent, more stronger formula,
मिनिमलिस्ट वन इज वेरी गुड, उसको मैं हजारों बार दिखा चुकी हूँ. सो आई हैव समथिंग न्यू, द डॉक्टर शेट्स मेडिफेशियल एट होम. नाउ दिस इज अ हाई स्ट्रेंथ पील, आई थिंक दे हैव अ लोअर स्ट्रेंथ पील एज वेल. आई रियली लाइक्ड इट. इट हैज 10% ग्लाइकोलिक एसिड, 10% लैक्टिक एसिड, 5% PHA, 2% BHA एंड 5% मैंडेलिक एसिड. काफी अच्छा है ये, काफी ज्यादा अच्छा है. एंड दिस इज नॉट वेरी एक्सपेंसिव एज वेल. ऑल्सो आई ट्राइड दिस पीलिंग सोल्यूशन फ्रॉम द ऑर्डिनरी, बट आई वुड रिकमेंड जो भाई प्रो हो चुका है पीलिंग में वो इसको ट्राई करना. दिस इज क्वाइट गुड, वेरी फेमस प्रोडक्ट फ्रॉम द ऑर्डिनरी. बट इफ यू हैव ऑलरेडी यूज्ड अ पील, देन गो अहेड विद दिस वन. नाउ आई एम अ ह्यूज फैन ऑफ सेरम्स. यू विल नॉट सी मी मे बी यूजिंग एनीथिंग एल्स, अ फेस वॉश, सेरम एंड अ मॉइस्चराइजर मोस्ट ऑफ द डेज. आई हैव 5 सेरम्स दैट आई एब्सोल्यूट. फर्स्ट वन हैज टू बी माय क्लेयर्स फ्रेशली जूस्ड विटामिन सी सेरम. नाउ इसके 2 बॉटल्स में फिनिश कर चुकी हूँ. दिस इज ऑलरेडी फिनिश, लाइक खत्म हो चुका है. सो दैट इज द रीजन आई हैव ऑलरेडी रीस्टॉक्ड इट. आई हैव गॉट अ फ्रेश बॉटल एंड दिस इज 5% विटामिन सी. इसमें सेंटला एक्सट्रैक्ट भी है एंड इट ऑल्सो हैज यूजू एक्सट्रैक्ट. बस इतना बोलना चाहूंगी कि एक ऐसा सिरम है आप हाथ में लेके लगाओगे, यू विल फील थोड़ा सा वार्म वार्म, बट यू विल स्किन, योर स्किन विल ग्लो फ्रॉम विद इन. दिस इज सो फार द बेस्ट विटामिन सी सिरम आई हैव एवर ट्राइड. बट दिस इज हाई ऑन प्राइस, मतलब ये 1000 rupees के ऊपर आता है जनरली. बट इफ यू डोंट हैव अ बजट, आई हैव समथिंग फॉर यू. यू कैन गो अहेड विद द प्लम विटामिन सी सिरम. दिस इज द प्लम मैंडरिन 15% विटामिन सी सिरम, तो आप इसको ले सकते हो. बट इफ यू आर समवन जिसको है कि भाई मेरे को इतना सारा अलग अलग सिरम्स नहीं यूज करना, आई वॉन्ट टू गो फॉर वन सिरम विच डज इट ऑल, यू कैन ट्राई द विश्केयर विटामिन सी प्योर ग्लो सेरम. काफी अच्छा सेरम है. आई एम पुटिंग अप अ डेडिकेटेड रिव्यू ऑन दिस ऑन माई चैनल सून. इसमें विटामिन सी है 15%, इसमें नायसरमाइड, इसमें रेटिनॉल भी है बहुत कम क्वांटिटी में, आई थिंक 2%, एंड इसमें सी का एक्सट्रैक्ट है. दिस इज एन ऑल इन वन सेरम. सो इफ यू आर समवन जिसको सुबह शाम एक ही सेरम लगाना है, जिसको 10 बॉटल्स नहीं खरीदना, इतना पैसा नहीं खर्चा करना, एंड द बेस्ट पार्ट इज दिस इज अफोर्डेबल एज वेल, यू कैन ट्राई दिस वन. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट वन. इफ यू आर 25 एंड अबव, आई हैव 2 रिकमेंडेशंस फॉर यू. द फर्स्ट वन इज द प्लम रेटिनॉल 1% सेरम. इट हैज बाकोची ऑयल एंड दिस इज द बेस्ट, यू नो, एज डिफाइंग सेरम. अगर आप एजिंग, एंटी एजिंग बेनिफिट्स के लिए चाहते हो, गो फॉर दिस वन. आफ्टर 25 स्टार्ट कर देना चाहिए सबको. एंड दिस इज स्क्वालीन, पिलग्रिम का स्क्वालीन एंड फाइटो रेटिनॉल एज डिफेंस क्रेम सेरम. नाउ ये भी ऑलमोस्ट पूरा खत्म हो चुका है. माई हस्बैंड वॉज यूजिंग इट एंड ये पूरा खत्म हो चुका है. आई हैव यूज इट, ही हैज यूज इट, आई हैव सीन विजिबल मार्वलस रिजल्ट ऑन हिज फेस. तो ये दोनों मेरे रिकमेंडेशन है. सारे प्रोडक्ट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा. दिस इज नॉट अ स्पॉन्सर्ड वीडियो फ्रॉम नायका, बट अगर आप मेरे लिंक से कुछ परचेज करते हो तो मेरे को थोड़ा सा कमीशन देते हैं वो. तो या दैट्स इट, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट कैटेगरी विच इज मॉइस्चराइजर्स. नाउ रिसेंटली इन वन ऑफ माय वीडियोस आई टॉक्ड अबाउट दिस थिंग दैट मामाअर्थ का राइस डे क्रीम आई एब्सोल्युटली लव. बट इतने सारे प्रोडक्ट्स मेरे सामने गाइज, I can't tell you, I was not able to find it. मैंने इसको कहीं रख दिया and I'm not able to find it. But it's a very affordable and a very good day moisturizer. You should try it. Moving on to the next, second moisturizer is this from Aqualogica. Love, love, love this. अगर आप लोग बोलोगे अरे यार ये तो Aqualogica के इतने प्रोडक्ट बता रही है, बट मेरे को सच में बहुत ज़्यादा पसंद है. आप देख सकते हो इतना यूज़ किया मैंने इसको. इनका ग्लो जेलो मॉइस्चराइजर, गुड फॉर ऑल स्किन टाइप, स्पेशली फॉर दिस वेदर जहाँ पे आपको चिपचिपा मॉइस्चराइजर बिल्कुल नहीं चाहिए. दिस इज समथिंग यू शुड डेफिनेटली ट्राई. ऑल्सो Aqualogica का ये रेडियंस प्लस, ये उन्होंने मेरे को PR में दिया था, बट ये मैंने अपने पैसे से रिसेंटली परचेज किया, Amazon हॉल में दिखाया भी था. तो ये रेडियंस जेलो मॉइस्चराइजर इज विथ नायसिनामाइड. इसमें विटामिन सी है, इसमें नायसिनामाइड है. तो अगर आपको नायसिनामाइड चाहिए तो आप ये ले सकते हो. अगर आपको विटामिन सी के लिए चाहिए तो आप ये दूसरा वाला ले सकते हो. दे आर वेरी इंटेंसली लाइट वेट, एक्सीलेंट मॉइस्चराइजर, नो फ्रेग्रेंस, नो फ्रेग्रेंस है, बहुत ही हल्की. एंड दे आर एक्सीलेंट प्रोडक्ट्स. आई लव हाउ अफोर्डेबल Aqualogica प्रोडक्ट्स आर एंड हाउ हाई परफॉर्मेंस. इफ यू हैव एक्ने प्रोन स्किन, इफ यू हैव एक्ने, इफ यू हैव सेंसिटिव स्किन, इफ यू हैव इन्फ्लेमेटेड स्किन, डॉटन की का सीका सेरामाइड मॉइस्चराइजर इज, सीका कामिंग मॉइस्चराइजर इज लव. डेफिनेटली गो एंड ट्राई. इसको मैं रेकमेंड करूंगी सिर्फ ऑयली स्किन को, जिसको एक्ने प्रोन स्किन है. एक्सीलेंट मॉइस्चराइजर फॉर यू गाइस, गो एंड ट्राई दिस वन. नेक्स्ट अप, इफ यू हैव अ नॉर्मल स्किन और वेरी सेंसिटिव स्किन, मतलब दिस इज समथिंग एवरीबॉडी कैन यूज. ड्राई, नॉर्मल, ऑयली कॉम्बिनेशन, एनीवन.
anyone can use this one. This is the Cetaphil DAM, Cetaphil Daily Advanced Ultra Hydrating Moisturizer Lotion. And ये बिल्कुल fragrance free है, बहुत अच्छा है, बहुत lightweight है, सारी skin type के लिए बहुत amazing है. This is my next recommendation is the Minimalist Sepica Moisturizer और इसका Pro Vitamin B5 वाला. I had kept it, मतलब मैं लेकर तो आई थी वीडियो बनाने से पहले, but शायद उधर कहीं पड़ा है, I'm not able to find it. But Pro Vitamin B5 is very good for oily combination skin and this one is very good for normal dry skin. तो अगर आप normal dry skin से हो, pick this one, no fragrance, nothing. You will just love this moisturizer. And yeah, moving on to the next category, which is sunscreen. I don't want to blabber any further. बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाना है. That is the motive for today. Sunscreen is something nobody should miss. किसी को भी miss नहीं करना चाहिए. मेरे पास सारे range के sunscreen है. मेरे पास यहाँ पे 5 sunscreen है. पहले मैं खुद sunscreen miss कर देती थी बाहर लगाने के time पे. But now very regular with my sunscreen. मैं हमेशा sunscreen लगाती हूँ. And if you're wondering, yeah, I got a haircut. I got short hair, guys. I got short hair. अभी trend चल रहा है ना short hair का. तो my hair is like अभी इतना length का है. पीछे भी it's not very long. So it's very short guy. So yes, the first my favorite one is again from Aqualogica Glowy Dewy Plus Sunscreen. Love this. अगर आपको वाइट कास्ट नहीं चाहिए, अगर आपको एक ऐसा सनस्क्रीन चाहिए जो मॉइस्चराइजर जिससे भी काम कर दे, SPF 50 है, PA+3+ है, लव दिस वन. दिस वन कम्स विद विटामिन सी. अगेन ये मैंने परचेज किया, ये मेरे को PR में आया था. दिस इज वाटरमेलन प्लस नाइसिनामाइड, दिस इज पपाया प्लस विटामिन सी. तो अगर आपको विटामिन सी के बेनिफिट्स वाला सनस्क्रीन चाहिए, गो फॉर दिस. अदरवाइज गो फॉर दिस वन. आई लव दिस सनस्क्रीन. ये एकदम ग्लोई ग्लास स्किन, कोरियन वाला इफेक्ट नहीं है, वैसा इफेक्ट देता है मेरे फेस पे एंड ब्यूटिफुली प्रोटेक्ट करता है मेरी स्किन को. नाउ इफ यू हैव एक्सट्रीमली ऑयली स्किन, पिंपल वाली स्किन बहुत ज्यादा एंड यू वॉन्ट समथिंग मैट, The Dotun Key Cica Calming Niacinamide Sunscreen is something you can go for. It is a new launch from Dotun Key. SPF 50, PA+3+. Again, a very nice sunscreen. ये बिल्कुल मैट फिनिश में सेट हो जाता है. And this is my next recommendation. The next recommendation is from Minimalist Multivitamin SPF 50 वाला sunscreen. Now I think it has started coming in a new packaging. Again, this is a very good sunscreen for all skin types. Completely depend आपको कौन सा कंपनी पर विश्वास है या आप कौन सा बजट के साथ जाना चाहते हैं. तो सबका लिंक आपको नीचे मिलेगा. डू नॉट फॉरगेट टू चेक इट आउट. एंड द लास्ट सनस्क्रीन इज समथिंग दैट इज अ टिंटेड सनस्क्रीन. दिस इज लोटस ऑर्गेनिक्स का अल्ट्रा मैट मिनरल सनस्क्रीन SPF 40 PA+4 PA+3+ UVB सनस्क्रीन. नाउ इसमें कोई फ्रेग्रेंस नहीं है, कुछ भी नहीं है एंड प्रिजर्वेटिव भी नहीं है एंड इट इज फॉर ऑल स्किन टाइप्स. नाउ गाइज दिस इज अ टिंटेड सनस्क्रीन. नाउ यू विल आस्क मी व्हाट इज अ टिंटेड सनस्क्रीन, इसलिए मैं दिखाना चाहती थी. तो इसमें ऐसे थोड़ा टिंट है, तो जब आप इसको अपनी स्किन में ब्लेंड करोगे ना, तो ये थोड़ा आपकी स्किन कलर के साथ अच्छे से मतलब ब्लेंड हो जाता है एंड थोड़ा सा टिंट देता है आपकी स्किन को, एक ओवरऑल स्किन कलर को सेम करने की कोशिश करता है. तो दिस इज द नेक्स्ट सनस्क्रीन, अगेन वन ऑफ माय फेवरेट्स बिकॉज इट इज वेरी गुड. एकदम मैट फिनिश में सेट हो जाता है. बहुत अच्छे सनस्क्रीन है, पांचों बहुत अच्छे हैं. कंप्लीटली डिपेंड्स, आपको ग्लोई सी लुक चाहिए, आप ये दोनों सनस्क्रीन लो. आपको मैट वाली लुक चाहिए, आप ये दोनों सनस्क्रीन लो. आपको ग्लोई मैट का बीच का चाहिए, आप ये वाला ले लो. Now I know you guys will ask me, Priyanka दी फेस मास्क कहाँ है. तो फेस मास्क गाइज मैं ज्यादा यूज नहीं करती, बट द ओनली वन आई यूज राइट नाउ इज द प्रोलिक्सर परफेक्ट स्किन फेस मास्क, सी एल्गी वाला. इसका मेरे को सच में इफेक्ट दिखता है अपने फेस पे लगा के. दिस इज रियली गुड. अगर आप ट्राई करना चाहते हो, यू कैन पिक दिस वन. अदरवाइज मैं जनरली उपटन लगाती हूँ, मामाअर्थ का या लोटस का, और या तो फिर ये वाला. तो सबका लिंक मैं नीचे डाल रही हूँ. लोटस का पाउडर फॉर्म में आता है और मामाअर्थ का जो है क्रीम फॉर्म में आता है. You can pick that. मेरे को वो भी बहुत ज्यादा पसंद है. Now if you're looking for an affordable facial kit, now I always get my facial done at home by Urban Clap. So मैं उनको हमेशा अपना किट देती हूँ. And this is the kit I really love. This is the Biotic Radiant Young Skin Gold Facial जो किट है. मैंने बहुत सारे किट्स ट्राई किए हैं, बट दिस इज द बेस्ट वन. आई थिंक 250 रुपीज का ये आता है एंड इससे सच में आपको विजिबल ग्लो दिखता है आफ्टर फेशियल वाला. नाउ लिप बाम्स के लिए रिकमेंडेशन यहाँ पे मेरे पास दो है. एल्फ का राइड और डाई, अगर ये बाय वन गेट वन में मिल रहा हो, उठा लेना. इसका एक ब्राउन कलर का भी कलर आता है, वो मेरे पास है, बहुत अमेजिंग है. पिकेट और लनेज का लिप बाम या लिप ग्लॉस ले सकते हो. दिस इज द लिप ग्लॉस, आप इसका लिप बाम भी पिक कर सकते हो. ये मेरे रिकमेंडेशन है लिप बाम के लिए. फॉर हेयर सिरम आई हैव टू रिकमेंडेशन. द फर्स्ट वन इज द बायोलेज स्मूथ प्रूफ. इसके मैं बहुत सारे बॉटल्स फिनिश कर चुकी हूँ. वेरी गुड
हेयर सीरम. हेयर सीरम शुड बी यूज्ड बाय एवरीवन. शैम्पू लगा लिया, कंडीशनर लगा लिया, बाल जब हल्के से डैम्प है टॉवल से पोंछ लिया, दो ड्रॉप इसका, दो चार ड्रॉप लेके लगा लो. जो वो टैंगलिंग की प्रॉब्लम होती है, बाल उड़ जाते हैं ऐसे हवा में, से लगता है उड़े उड़े हैं, वो बैठ जाएंगे, टेम डाउन कर देगा आपके फ्रिज को. सो दिस इज प्राइस्ड एट 310 रुपीज एंड दिस वन इज फ्रॉम लिवॉन. नाउ ये मेरे को बहुत पसंद आया, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था. लिवॉन का एंटी फ्रिज सीरम है रफ एंड ड्राई हेयर के लिए एंड डैमेज प्रोटेक्शन भी देता है. यू कैन ऑल्सो यूज देम एज हीट प्रोटेक्टेंट्स. तो अगर आप बाल ड्राई करो उससे पहले लगा लो ड्रायर से, या आप स्ट्रेटनिंग वगैरह कर रहे हो और आपके पास कोई हीट प्रोटेक्टेंट नहीं है, यू कैन गो फॉर दिस वन. ये 350 रुपीज का है, बट इसकी क्वांटिटी है 100 ml और इसकी भी 100 ml है. यू कैन पिक व्हाटएवर इट यू वॉन्ट. आई थिंक ये छोटे साइज में भी अवेलेबल. नेक्स्ट अप, इफ यू लुकिंग फॉर अ हीट प्रोटेक्टिंग स्प्रे, दिस वन फ्रॉम बी ब्लंट इज अमेजिंग. मेरे पास सारे ब्रांड्स के साथ कूपन कोड्स भी है, वो भी सारे मैं नीचे डाल दूंगी. तो आप चेक कर लेना कि आपको नायका पे ज्यादा डिस्काउंट पे मिल रहा है या फिर आपको इन ब्रांड्स के पर्टिकुलर वेबसाइट पे ज्यादा डिस्काउंट पे मिल रहा है. और कोड है मेरा बी ब्लंट के साथ, तो वो भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है. चेक. शैम्पू के आई हैव 3 recommendations, लव ब्यूटी एंड प्लैनेट का शैम्पू. द फाइव माई फेवरेट वन हैज टू बी द आर्गन ऑयल एंड लैवेंडर वाला शैम्पू. इट्स अ रिपर्चेज, मैं इसको खत्म कर चुकी हूँ. I have reviewed this shampoo in my what's in my skincare and hair care bag, travel bag. My second favorite has to be the apple cider vinegar one. Again, these are repurchases. I finished several bottles of them. These are the best sulfate free shampoos you can ever try, even ever get. Quantity भी बहुत ज्यादा है, 400 ml की packaging है and ये आपको काफी discount पे मिल रहा है नायका की sale पे. These are my absolutely favorite shampoo. Colored है, बाल damaged है, कुछ भी है, आप कैसे भी वाले pick कर लो, you will love them. इसके बाद बाल इतने smooth हो जाते हैं, but you need to use a conditioner or a hair mask. My second favorite, third favorite shampoo has to be the Just Herbs Castor and Black Seed Onion Shampoo Conditioner Mask. अमेजिंग शैम्पू का रेंज है, बहुत पसंद है मेरे को. यू कैन ऑल्सो पिक इट फ्रॉम जस्ट हर्ब्स. इसके साथ भी मेरा कोड है, इसके साथ मेरा कोड नहीं है, बट इसके साथ मेरा कोड है, वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी. तो आपको जहां ज्यादा सस्ता मिले वहां से आप. नेक्स्ट अप, आई हैव 2 hair masks विच आर माई फेवरेट. प्रिटी एविडेंट ना, जस्ट हर्ब्स का कैस्टर इन ब्लैक ओनियन सीड हेयर मास्क. यू कैन ऑल्सो स्विच फ्रॉम अ कंडीशनर टू अ हेयर मास्क. फिनिश्ड इट कम्प्लीटली, रीपर्चेज इट, लव्ड इट. आई हैव 20 or 25 hair masks, बट अगर मैं कुछ रीपर्चेज कर रही हूँ तो सोचो मेरे को कितना पसंद है कि मैं बाकी सबको छोड़ के इसको यूज कर रही हूँ. सेम विद दिस, दिस इज द लव ब्यूटी प्लैनेट आर्गन ऑयल एंड लैवेंडर हेयर मास्क. नाउ ये भी एक रीपर्चेज है, पहले वाला खत्म हो गया था तो आई गॉट इट अगेन. दिस इज द सेकेंड टब एंड आई लव यूजिंग दिस. दिस वन हैज टू बी माई फेवरेट. शैम्पू लगाओ एंड देन इसको लगा के 10 मिनट छोड़ दो. यू कैन ऑल्सो यूज इट एज अ प्री शैम्पू थिंगी एंड यू विल लव इट गाइस, ट्रस्ट मी. मैं अभी बहुत जल्दी अपना हेयर केयर रूटीन पोस्ट करने वाली हूँ, तो उसमें मैं बताऊंगी आप कैसे शैम्पू से पहले अपना हेयर मास्क लगा सकते हो. बट 2 hair masks इफ यू वॉन्ट मी टू रिकमेंड, दीज 2 आर माई एब्सोल्यूटली फेवरेट एंड यू कैन गो अहेड एंड चेक इट. द लास्ट रिकमेंडेशन इज द बॉडी स्क्रब. ना बॉडी वॉश के लिए प्लम का कोई भी बॉडी वॉश उठा लो, यू विल लव इट. माई फेवरेट राइट नाउ इज द बटर कैरमल पॉपकॉर्न एंड ट्रिपिंग मिमोसाज. वो दोनों मेरे वॉशरूम में है, बट आई विल लिंक इट डाउन फॉर योर कम्फर्ट. उसका स्ट्रॉबेरी भी आता है, तो वॉट एवर फ्लेवर यू प्रेफर यू कैन गो फॉर. बट इफ यू आर लुकिंग फॉर अ बॉडी स्क्रब, दिस वन फ्रॉम डव इज मैजिक. ना बॉडी पॉलिशिंग करने का बहुत इच्छा है लेकिन 1500 रुपये पार्लर में नहीं देना है आपको, तो आप इसको ले लो. दिस इज द एक्सफोलिएटिंग बॉडी पॉलिश. इतना बड़ा डिब्बा है कि साल भर चला लोगे आराम से अगर अकेला बंदा यूज कर रहा है तो. जस्ट वंस अ वीक इसको लो अपने हाथों में नहाने के टाइम पे, जस्ट रब इट ऑल ओवर योर बॉडी, स्क्रब योर बॉडी एंड ट्रस्ट मी व्हेन यू वॉश योर बॉडी यू विल सी दैट इट्स सो स्मूथ, सो सॉफ्ट. यू विल लव द होल एक्सपीरियंस, ट्रस्ट मी ऑन दिस. एंड दैट वाज ऑल माय रिकमेंडेशंस फ्रॉम द हेयर केयर, स्किन केयर एंड बॉडी केयर कैटेगरी. लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन बिलो इफ यू हैव ट्राइड एनीथिंग और इफ यू वुड लव टू ट्राई एनीथिंग और इफ यू हैव एनी स्पेसिफिक रिक्वेस्ट कि प्रियंका दी एक डेडिकेटेड वीडियो इन चीजों पर बना दो, लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन बिलो. आई लव टू डू दैट फॉर यू. एंड या दैट इज ऑल अबाउट टुडेज वीडियो. आई शैल से सी यू tomorrow with my makeup recommendations video. Love you all so much. Bye bye. Subscribe to my